Hi, here this is Aradhya Gupta, and in this video we are going to discuss all about burden of proof under Indian Evidence Act 1872. So we'll discuss everything regarding the same. We'll discuss all the provisions that are being mentioned under Indian Evidence Act under Chapter 7 from Section 101 to Section 114. Begin with its introduction. The laws relating to the burden of proof and its related rules are as provided in the Indian Evidence Act 1872. Burden of proof के concept से related जितने भी जो भी law है जो भी rules हैं वो सारे के सारे हमें Indian Evidence Act 1872 में मिलते हैं. ठीक है, इसके सारे provisions इसी act के अंदर हैं. The law clearly states that until and unless an exception is established by law, the burden of proof will rest on the person who has asserted a fact or is making any claim. ये जो law है ये clearly ये बोलता है कि जब तक law द्वारा कोई exception provide नहीं किया जाता है तब तक जो burden of proof होता है वो उस person के ऊपर रहता है जिसने कोई ना कोई fact assert किया है या कोई claim किया है. इसका मतलब ये है कि the burden of proof lie on that person who is either asserting a fact in the case or is making any claim. Right? अब जानते हैं कि burden of proof होता क्या है. So in simple terms, burden of proof is a responsibility to prove the fact in a case. Basically, burden of proof एक responsibility होती है, एक obligation होती है. क्या prove करने की? To prove the fact in a case. Case के अंदर कोई fact को prove करने की responsibility is known as burden of proof. देखो इसकी terminology से समझ में आ रहा है, burden of proof मतलब किसी चीज़ को prove करने का burden. Here each party must provide a fact that will either stand for or against the case. देखो जो दो party होती है हर case के अंदर, एक for मतलब in favor of the case होती है और एक against the case होती है, right? तो दोनों ही parties को अपने अपने regard में जो भी वो claim कर रहे हैं, जो भी वो assert कर रहे हैं, उसके basis पर अपने facts provide करने होते हैं and फिर तभी decide होता है कि किसके ऊपर burden of proof lie करता है. ठीक है, तो ये है हमारा burden of proof. Now what are the principles of burden of proof? The principles of burden of proof are based in the concept of onus probandi and factum probans. जो burden of proof के principles हैं वो इन दो concept के ऊपर based हैं. पहला है onus probandi. ये दोनों ही legal maxims हैं, legal terms हैं. Onus probandi का मतलब होता है burden of proof, means the obligation to prove an allegation. इसका अगर मैं English terms में बात करूँ तो इसका meaning होता है burden of proof, मतलब कि क्या obligation होती है एक person के ऊपर, जो obligation होती है allegation को prove करने की. जो भी allegation वो दूसरे person के ऊपर लगा रहा है उसको prove करने का कि ये ऐसा है, वो obligation होती है, that is onus probandi. And the second concept is factum probans. It means the facts which are being offered in the evidence as proof, मतलब जो भी facts as evidence provide किए जाते हैं अपने किसी fact को जो हम assert कर रहे हैं उसको prove करने के लिए, जो facts provide किए जाते हैं in the evidence, that makes a लीगल मैक्सिम फैक्टम प्रोबेंस. तो इन दोनों ही कॉन्सेप्ट के ऊपर हमारा बर्डन ऑफ प्रूफ का प्रिंसिपल लाई करता है. ठीक है, नाउ ओनस मीन्स लाइबिलिटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू प्रूव अ फैक्ट. देखो ओनस का मतलब वही है, लाइबिलिटी या कोई ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी होना किसी फैक्ट को प्रूव करने का, दैट इज ओनस. देखो ओनस शिफ्ट फ्रॉम शोल्डर ऑफ वन पार्टी टू दैट ऑफ अनदर. ओनस जो होता है, ओनर्स का जो लाइबिलिटी है, ओनर्स जो है वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में शिफ्ट होता है. ठीक है, इट इज़ वेरिएबल, इट गेट्स शिफ्ट, इट गेट्स स्विच, वेल द बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट. लेकिन जो बर्डन ऑफ प्रूफ होता है ये हमेशा का हमेशा कॉन्स्टेंट रहता है. मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल देती हूँ. देखिए सिविल केस की अगर बात करूँ तो इसके अंदर फाइंडिंग्स रहती हैं और क्रिमिनल केस में फैक्ट इन इशू होता है. तो ये जो फाइंडिंग्स और फैक्ट इन इशू होते हैं केस के अंदर, ये बर्डन ऑफ प्रूफ, इनको प्रूव करने का बर्डन ऑफ प्रूफ होता है. ये शिफ्ट नहीं होते, इट गेट्स नेवर चेंज और इट गेट्स नेवर शिफ्ट. लेकिन उन फाइंडिंग्स को या उन फैक्ट इन इश्यू को जो हम प्रूव करते हैं किसके द्वारा करते हैं, किसी ना किसी कोरोबरेटिव फैक्ट्स के, जो रेलिवेंट और एडमिसिबल फैक्ट्स होते हैं उनके माध्यम से ही हम उस फैक्ट इन इश्यू या फाइंडिंग को प्रूव करते हैं. तो वो जो फैक्ट्स होते हैं, वो जो रेलिवेंट और एडमिसिबल फैक्ट्स होते हैं, वो ओनस होता है. इट गेट शिफ्ट, इट गेट चेंज. तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन ओनस एंड बर्डन ऑफ प्रूफ. ओनस शिफ्ट होता है और बर्डन ऑफ प्रूफ पूरे केस को प्रूव करने का इट रिमेन्स कॉन्स्टेंट, या फैक्ट इन इश्यू को प्रूव करने का इट रिमेन्स कॉन्स्टेंट. ठीक है, तो आई होप आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा. Now Chapter 7, Section 104 to Section 114 of Indian Evidence Act deals with the provisions of burden of proof. मैंने अभी आपको बताया था कि Indian Evidence का जो Chapter 7 है उसमें Section 101 से लेकर Section 114 तक जितने भी provisions हैं वो सारे ही burden of proof के बारे में बात करते हैं. इस वीडियो में हम सारे sections को cover करेंगे, we'll not skip even a single section, we'll discuss each of them in very detailed explanation with all the relevant illustrations and case laws.
Right. Now, before switching to the sections, there are a few more things that we need to know. The rule of burden of proof in civil and criminal cases is of different nature. देखो जो burden of proof के जो rules हैं, जो law है, वो civil cases and criminal cases में अलग-अलग होता है. और अलग-अलग कैसे होता है? यहाँ पर mention किया है मैंने. देखो, in civil cases there used to be two parties, plaintiff और defendant. ठीक है? Plaintiff वो जो defendant के against कोई allegation put कर रहा है कि इसने ऐसा-ऐसा कुछ किया है. ठीक है? तो यहाँ पे दो पार्टीज है, प्लेंटिफ और डिफेंडेंट. और क्रिमिनल केसेस में देयर आल्सो यूज्ड टू बी टू पार्टीज, वन इज द विक्टिम एंड अदर इज द अक्यूज. तो यहाँ पे स्टेट वर्सेस अक्यूज रहता है और स्टेट को रिप्रेजेंट कौन करता है? कोई ना कोई पब्लिक प्रोसिक्यूटर करता है. ठीक है? अब देखो, मैं आपको क्रिमिनल केस की अगर बात बताऊँ बर्डन ऑफ प्रूफ के रिगार्ड में, तो हियर द प्रिंसिपल लाइज दैट इज द प्रिंसिपल ऑफ बियॉन्ड रीजनेबल डाउट. इसका क्या मतलब होता है? जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर होता है उसे अक्यूज के खिलाफ केस प्रूफ करना होता है, वो भी बियॉन्ड रीजनेबल डाउट, बिना किसी शंका के. मतलब 1% का भी डाउट नहीं होना चाहिए कि अक्यूज के खिलाफ केस को प्रूफ करने के लिए. अगर 1% का भी डाउट हो रह जाता है तो उसका जो बेनिफिट है, बेनिफिट ऑफ द डाउट, वो अक्यूज को मिलता है. तो यहाँ पे प्रोसिक्यूशन के पास ये लाइबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि वो केस को 100% पूर्ण रूप से प्रूफ करे. ठीक है? बिना किसी रीजनेबल डाउट के. ठीक है? क्योंकि हम सब जानते हैं कि हमारे इंडियन लॉज के अकॉर्डिंग अक्यूज इज कंसिडर्ड एज इनोसेंट अंटिल प्रूफ गिल्टी. जब तक एक इनोसेंट गिल्टी प्रूफ नहीं हो, एक अक्यूज गिल्टी प्रूफ नहीं हो जाता, तब तक उसको इनोसेंट कंसिडर करते हैं. अच्छा, इनोसेंट का मतलब क्या ये है कि मतलब उसने कोई क्राइम नहीं किया? इसमें बेसिकली इनोसेंट का मतलब ये होता है कि जब तक वो गिल्टी प्रूफ नहीं हो जाता, उसके सर पर अपने आप को सही प्रूव करने का भार नहीं रहता. He doesn't have that obligation or burden of proof. वो प्रूव करे. तो दैट इज वाई ही इज नोन एज इनोसेंट अंटिल प्रूव गिल्टी. क्लियर? तो यहाँ पे क्रिमिनल लॉज में, क्रिमिनल केसेस में प्रिंसिपल लाई करता है बियॉन्ड रीजनेबल डाउट. और अगर मैं सिविल केसेस की बात करूँ ऑन दैट, वहाँ पर बियॉन्ड रीजनेबल डाउट का प्रिंसिपल वर्क नहीं करता है. देयर लाइज द प्रिंसिपल ऑफ बैलेंस ऑफ कन्वीनियंस. अ बैलेंस ऑफ कन्वीनियंस क्या होता है? आई विल गिव यू एग्जाम्पल. देखो, आई टोल्ड यू कि दो पार्टीज होता है, प्लेंटिफ एंड डिफेंडेंट. तो अगर इस एक केस के अंदर प्लेंटिफ ने केस को 51% लेवल पर प्रूफ किया है और डिफेंडेंट ने 49% प्रूफ किया है, तो यहाँ पर क्लियर कट ये कंसिडर किया जाएगा कि प्लेंटिफ ने केस को प्रूफ कर दिया है एंड प्लेंटिफ विंस द केस, क्योंकि द रेशियो 51% इज मोर देन द डिफेंडेंट रेशियो 49%. सो दिस इज वॉट नोन एज बैलेंस ऑफ कन्वीनियंस. सिविल केसेस में बियॉन्ड रीजनेबल डाउट नहीं वर्क करता. अगर 1% भी ज्यादा अगर किसी एक पार्टी ने प्रूफ कर दिया है तो ही विंस द केस. ठीक है? तो ये रूल ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ रहता है सिविल केसेस एंड क्रिमिनल केसेस में, तो दोनों ही डिफरेंट नेचर के होते हैं. इन सिविल केसेस द पार्टी हु अलिजिस सर्टेन थिंग्स मस्ट प्रूव हिज केस. सिविल केसेस में क्या होता है, दोनों में से कोई भी पार्टी जो किसी बात को कह रही है केस कोर्ट के सामने कि ऐसा है, तो उसे ही प्रूव करना हो कि ऐसा कैसे है, जो भी फैक्ट वो असर्ट करे. लेकिन क्रिमिनल केस में क्या है, हियर द प्रिंसिपल रिमेन्स कॉन्स्टेंट दैट द इनिशियल बर्डन इज ऑन द प्रोसिक्यूशन टू एस्टैब्लिश दैट द अक्यूज हैज कमिटेड अ क्राइम. यहाँ पे कॉन्स्टेंट रहता है जो प्रिंसिपल है बर्डन ऑफ प्रूफ का, क्योंकि जो इनिशियल बर्डन होता है वो हमेशा हर क्रिमिनल केस में प्रोसिक्यूशन के ऊपर होता है कि वो प्रूव करे कि अक्यूज ने कोई क्राइम कमिट किया है. ठीक है? तो आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा. अभी तीन केस लॉज हैं मैंने लिखे हैं, तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं. लेट्स डिस्कस ईच ऑफ देम. फर्स्ट इज ओसेफ वर्सेस स्टेट ऑफ केरला 2004 का. इफ द प्रोसिक्यूशन फेल्स टू एस्टैब्लिश बियॉन्ड रीजनेबल डाउट दैट द अक्यूज इज गिल्टी. अगर एक किसी क्रिमिनल केस में प्रोसिक्यूशन जो है वो फेल हो जाता है ये प्रूव करने में कि वो भी बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूव करने में कि अक्यूज गिल्टी है, देन द अक्यूज इज एंटाइटल्ड टू एन इक्विटल. तो यहाँ पर क्योंकि अक्यूज को बेनिफिट ऑफ डाउट मिलेगा और उसको अक्विटल, उसका अक्विटल कर दिया जाएगा, उसको छोड़ दिया जाएगा. ये हेल्ड होता है ओसेफ वर्सेज स्टेट ऑफ केरला. बेसिकली यहाँ पे रेलेवेंस बता रहे हैं बियॉन्ड रीजनेबल डाउट के प्रिंसिपल की. नेक्स्ट केस इज धर्मदेव वर्सेज राज रानी, AIR 1985. इन मैट्रिमोनियल केसेस द प्रिंसिपल ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ रिलेटिंग टू सिविल केसेज इज एप्लीकेबल. यहाँ बोल रहे हैं जितने भी मैट्रिमोनियल केसेज होते हैं, मैरिज डाइवोर्स रिलेटेड केसेज होते हैं, उसमें जो हमारा बर्डन ऑफ प्रूफ का प्रिंसिपल है वो वही रहता है जो सिविल केसेज में एप्लीकेबल होता है. ठीक है? अ पार्टी हु इज सीकिंग डाइवोर्स विल हैव टू प्रूव द ग्राउंड्स फॉर डाइवोर्स सच एज डिजर्शन, क्रूएल्टी एटसेट्रा. देखो, मैंने अभी आपको सिविल केसेज में बताया था कि द पार्टी हु अलेजेस सर्टेन थिंग्स मस्ट प्रूव हिज केस. तो यहाँ पे अगर कोई किसी केस के अंदर कोई पार्टी डाइवोर्स के लिए सीक कर रही है, वो डाइवोर्स चाहती है, तो वही कोर्ट के पास गई है, तो उसी पार्टी को प्रूफ करना होगा कि क्या ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स है जिसके बेसिस पे वो डाइवोर्स चाहती है, कि डिजर्शन का ग्राउंड है, क्रूल्टी का ग्राउंड है, या कोई और भी ग्राउंड, जो भी ग्राउंड्स हैं. तो दैट पार्टी हैज टू प्रूफ, उसके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ लाई करता है एज सिमिलर टू दैट इट यूज टू बी इन द सिविल केसेस. ठीक है? तो नेक्स्ट केस इज रंगमल वर्सेज कुपुस्वामी, AIR 2011. सिर्फ बर्डन ऑफ प्रूफ इज पुट ऑन द शोल्डर्स ऑफ रॉन्ग पार्टी. यहाँ बोल रहे कि
इन केस किसी केस के अंदर जो बर्डन ऑफ प्रूफ का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसी रॉन्ग पार्टी के ऊपर दे दिया गया, किसी रॉन्ग पार्टी के शोल्डर्स पर रख दिया गया, देन सुप्रीम कोर्ट स्टेट्स दैट दिस वुड विशेड द इंटायर जुडिशियल सिस्टम. तो ऐसा होना किसी केस में, ये जुडिशियल सिस्टम को विशिएट कर देगा, उसको हिला देगा और उसको यू नो इट विल हिंडर इट्स रूल्स एंड रेगुलेशन. सो इट इज़ वेरी नेसेसरी कि जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो राइट पार्टी को ही अलॉट किया जाए, उसी के ऊपर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी रखी जाए. दिस वॉज हेल्ड इन दिस केस बाय सुप्रीम कोर्ट. ठीक है, तो ये तीनों ही केसेस इंपॉर्टेंट थे. एक में बताया कि रीजनेबल डाउट, बियॉन्ड रीजनेबल डाउट अगर नहीं प्रूफ किया तो उसका बेनिफिट अक्यूज को मिलता है. दूसरे में बताया कि मैट्रिमोनियल केसेस में जो बर्डन ऑफ प्रूफ का प्रिंसिपल है इट इज एज सिमिलर टू दैट ऑफ द सिविल केसेस. और तीसरे में बताया दैट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट द ऑब्लिगेशन ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ शुड बी लाई ऑन द शोल्डर्स ऑफ द राइट पार्टी. ठीक है, तो ये हमारा बेसिक पूरा इंट्रोडक्शन हो गया. ठीक है, अभी हम सेक्शंस के टू वर्ड्स बढ़ते हैं. पहला है सेक्शन 101. ठीक है, यू कैन लुक अप टू योर बैरेक्ट. मैंने जो अपने नोट्स में लिखा है इट हैज रिटन द सिंपलेस्ट यू नो इन माय ओन वर्ड्स, सो आई एम रीडिंग द सेम. द कॉन्सेप्ट ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ इज डिफाइंड अंडर सेक्शन 101 विच स्टेट्स दैट. देखो, जो बर्डन ऑफ प्रूफ का बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सेक्शन 101 में बताया गया है. एंड इट स्टेट्स दैट द पार्टी हु असर्ट्स द अफर्मेटिव ऑफ एन इशू. ठीक है, जो एक केस के अंदर जो पार्टी है वो उस इशू से रिलेटेड जो भी अपनी बात कह रही है कि ऐसा हुआ है, वो ये कह रही है कि ऐसा हुआ है, टू मेक द कोर्ट गिव अ जजमेंट ऑन द बेसिस ऑफ दोज फैक्ट्स. और वो चाहती है कि जो पार्टी चाहते हैं कि जो फैक्ट्स मैंने असर्ट किए हैं इस केस से रिलेटेड उसी के बेसिस पे, उस ही के बेसिस पे कोर्ट अपना जजमेंट दे. कैरीज द बर्डन ऑफ प्रूफ टू प्रूव देम. तो वही पार्टी के ऊपर ये बर्डन ऑफ प्रूफ का रिस्पॉन्सिबिलिटी लाया करता है कि वो प्रूफ करे कि वो किस बेसिस पे कह रही है कि ये फैक्ट्स है. ठीक है, और इस बेसिस पे कोर्ट जजमेंट दे. इट हैज टू प्रूफ कि ऐसा है, उसे एविडेंस ला के देने होंगे, उसके ऊपर ही बर्डन ऑफ प्रूफ लाया करता है. इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल, वैसे इलस्ट्रेशन देखते हैं तो अच्छे से समझ में आ जाएगा. देखो, पहला इलस्ट्रेशन क्या है. इन अ केस दैट अ पर्सन ए डिजायर्स द कोर्ट टू ऑफर जजमेंट ऑन बी फॉलोइंग अ क्राइम कमिटेड. कि इस केस में क्या है, ए कोर्ट से चाहती है कि वो बी के खिलाफ जजमेंट सुनाए कि जो बी ने कोई क्राइम किया है उसके रिगार्ड में. सो ए मस्ट प्रूव दैट बी हैज कमिटेड द साइड क्राइम. तो अभी ए के ऊपर लाइबिलिटी आ जाती है, ए के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो प्रूव करे कि बी ने वो क्राइम कमिट किया है जो ए कह रही है कि उसके बेसिस पे बी के अगेंस्ट कोई जजमेंट सुनाए कोर्ट. तो ए हैज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रूव दैट बी हैज कमिटेड दैट सेड क्राइम. ठीक है, आई होप समझ में आ गया होगा आपको. जैसे कि अगर ए कह रहा है कि बी ने मर्डर किया है, ठीक है, तो और उसके ही रिगार्ड में बी को पनिशमेंट प्रोवाइड की जाए और कोर्ट उसके ही रिगार्ड में जजमेंट प्रोवाइड करे, तो अब ए को प्रूफ करना होगा कि बी ने मर्डर किया है ना. दूसरा इलस्ट्रेशन देखते हैं. ए हैज प्रेड टू द कोर्ट टू गिव जजमेंट दैट ही इज टू ओन अ सर्टेन लैंड विच प्रेजेंटली इज पजेस्ड बाय बी. ए ये कोर्ट से प्रे कर रहा है कि वो जजमेंट दे कि जो बी के पास इस वक्त प्रॉपर्टी है वो एक्चुअली उसकी ओनरशिप मेरे पास है और मैं ही उसका ओनर हूँ और वो मुझे मिलनी चाहिए. ए ये कह रहा है, ठीक है, बेस्ड ऑन द फैक्ट ही प्रेजेंट्स विच बी हैज डिनाइड. तो यही बात बी के सामने प्रेजेंट की गई तो बी ने कहा नहीं नहीं ये मेरी ही प्रॉपर्टी. ए झूठ बोल रहा है. तो यहाँ पे क्योंकि ए ने पहले प्रे किया कि वो मेरी प्रॉपर्टी है जो बी के पास है, तो यहाँ पे ए के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ लाई करता है कि ए प्रूफ करे कोर्ट के सामने कि जो उसने बात की द फैक्ट्स ही हैज असर्टेड दैट दे आर ट्रू, ही हैज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दैट बर्डन ऑफ प्रूफ टू प्रूव द सेम कि बी के पास जो प्रॉपर्टी है वो उसकी है एंड ही इज द ओनर ऑफ द सेम. ठीक है, तो ये इलस्ट्रेशन हो गए. बैरक में भी यही इलस्ट्रेशन है, सो यू कैन इजीली गेट देम. नाउ लुक अप द केस लॉज. पहला है स्टेट ऑफ महाराष्ट्र वर्सेस वासुदेव रामचंद्र कायदलवार 1981. स्टेट ऑफ महाराष्ट्र वर्सेस वासुदेव रामचंद्र कायदलवार. इन दिस केस सुप्रीम कोर्ट ऑब्जर्व दैट द एक्सप्रेशन बर्डन ऑफ प्रूफ हैज टू मीनिंग्स, लीगल बर्डन एंड एविडेंशियल बर्डन. इस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो बर्डन ऑफ प्रूफ पूरा एक्सप्रेशन है बेसिकली इसके दो मीनिंग है. एक बर्डन होता है लीगल बर्डन और दूसरा बर्डन होता है एविडेंशियल बर्डन. बेसिकली कोर्ट ये कह रही है कि बर्डन दो तरीके के होते हैं, एक होता है लीगल बर्डन और दूसरा होता है एविडेंशियल बर्डन. तो ये दोनों ही आई एक्सप्लेन. इन अ क्रिमिनल ट्रायल द अक्यूज इज कंसिडर्ड टू बी इनोसेंट अंटिल प्रूव गिल्टी. ये हमने पढ़ा था अभी कि जब हर क्रिमिनल ट्रायल में जब तक अक्यूज गिल्टी प्रूव नहीं हो जाता है उसे इनोसेंट कंसिडर किया जाता है. एंड द प्रोसिक्यूशन कैरीज अ बर्डन टू प्रूव इज गिल्ट. और प्रोसिक्यूशन जो होती है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो होता है उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बर्डन ऑफ प्रूफ की लाया करती है कि वो प्रूव करे कि अक्यूज ने ये अक्यूज गिल्टी है या अक्यूज ने ये क्राइम कमिट किया है. This burden to prove everything essential against the accused is a legal burden and it never shift. ये जो burden prosecution के ऊपर होता है कि वह prove करे beyond reasonable doubt कि accused ने क्या क्या किया है, क्या क्या crime commit किया और accused कैसे कैसे guilty है, तो ये जो burden है that is known as a legal burden. और ये जो legal burden होता है it get never shift, it remains constant and it always remain on the shoulder of the prosecution. ठीक है, ये held हुआ था हमारे इस केस में. I hope it's clear. Next case is Zarnail versus State of Punjab. AIR 1996.
In this case, Supreme Court held that in all criminal cases, the responsibility of proving if the accused had committed the crime beyond all reasonable doubt rests on the prosecution. ठीक है, यही बात हो रही है कि जितना भी बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूफ करने का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है क्रिमिनल केसेस में वो प्रोसिक्यूशन के पास होता है. एंड इफ इट फेल्स टू एस्टैब्लिश कंक्रीट एविडेंस टू शेयर ऑफ द बर्डन इट कैन नॉट डिपेंड ऑन द एविडेंस ब्रॉट बाय द अक्यूज्ड इन डिफेंस इन केस. तो यहाँ ये बोल रहे हैं कि अगर प्रोसिक्यूशन अपना बर्डन ऑफ प्रूफ प्रूव करने में फेल हो जाता है या वो एविडेंस प्रोवाइड करने में फेल हो जाता है तो इट कैन नॉट डिपेंड ऑन द एविडेंस ब्रॉट बाय अक्यूज इन डिफेंस. तो वो जो अक्यूज अपने फेवर में जो भी एविडेंसेस प्रोवाइड कर रहे हैं अपने डिफेंस में जो भी एविडेंसेस प्रोवाइड कर रहे हैं उनकी सहायता लेके अक्यूज के खिलाफ बर्डन ऑफ प्रूफ प्रूव नहीं कर सकता है. नो उसे अपने बलबूते पर ही प्रूफ करना होगा. वो ऑपोजिट पार्टी के प्रोवाइड किए गए डिफेंस में जो एविडेंसेस है उनकी सहायता नहीं ले सकता है. द प्रोसिक्यूशन डज नॉट रिलाई ऑन द एविडेंस ऑफ द अक्यूज टू कन्विक्ट द डिफेंडेंट. प्रोसिक्यूशन जो है वो अक्यूज द्वारा प्रोवाइड किए गए एविडेंस पर रिलाई करके नहीं अपना बर्डन ऑफ प्रूफ को शेड ऑफ करेगा. उसे जो भी बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूफ करना है अक्यूज के खिलाफ वो अपने एविडेंसेस के थ्रू ही करेगा. ठीक है, ये हेल्ड बाय द जर्नल वर्सेज स्टेट ऑफ पंजाब. तो देखो गाइज, यहाँ पे हमने सेक्शन 101 को हर एस्पेक्ट से समझ लिया है. बेसिकली यही बोल रहे हैं इसमें, द पार्टी हु इज असर्टिंग a fact of an issue और वो चाहता है कि जजमेंट कोर्ट उसके बेसिस प्रोवाइड करे तो उसी को प्रूफ करना होगा, उसी के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो किस बेसिस पे ये कह रहा है और उस बेसिस पे कोर्ट कैसे जजमेंट प्रोवाइड करे. ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट सेक्शन 102 वेरी इंपॉर्टेंट, जो बात करता है ऑन होम बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज, कि किसके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ लाई करेगा. दिस सेक्शन ट्राइज टू लोकेट द पार्टी ऑन विच द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज. इट सेज दैट The burden shall lie on the party which shall fail if no evidence were given from either side. वो ये कह रहा है कि अगर किसी एक दोनों केस में किसी एक पार्टी को प्रूफ कर बर्डन ऑफ प्रूफ लाई कर रहा था कि उसे प्रूफ करना था जो फैक्ट उसने असर्ट किया है, लेकिन ड्यूरिंग द एंटायर यू नो ट्रायल और ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ द केस अगर दोनों में से किसी भी पार्टी ने कोई भी एविडेंस प्रूव नहीं किया, ठीक है, दोनों ही फेल हो गए एविडेंस को प्रोवाइड करने में, तो यहाँ पर जिस पार्टी के ऊपर एक्चुअल बर्डन ऑफ प्रूफ लाई कर रहा था दैट पार्टी विल लूज द केस. ये कहता है सेक्शन 102. देखो 102 के आप डायरेक्ट लैंग्वेज पढ़ना, द बर्डन ऑफ प्रूफ इन अ सूट और अ प्रोसीडिंग लाइज ऑन दैट पर्सन हु वुड फेल इफ नो एविडेंस एट ऑल वर गिवन ऑन आइदर साइड. अगर दोनों साइड से कोई भी एविडेंस नहीं प्रोवाइड किए गए, दोनों पार्टीज फेल हो गए, तो बर्डन ऑफ प्रूफ उसी पार्टी के ऊपर रहेगा जो फेल हो गया एक्चुअली प्रोवाइड करने की, क्योंकि उसके ऊपर ही लायबिलिटी थी प्रोवाइड करने की, राइट. हेंस दिस सेक्शन फोकस ऑन द एविडेंशियल बर्डन और ओनर्स ऑफ प्रूफ. तो यहां पर जो जिस तरह के बर्डन की बात हो रही है ये एविडेंशियल बर्डन कहलाता है या फिर ओनर्स ऑफ प्रूफ कह सकते हैं हम इसको. ठीक है, द ऑब्लिगेशन ऑफ प्रूविंग अ फैक्ट. देखो जो ऊपर केस में बताया था दैट वॉज लीगल बर्डन और ये है एविडेंशियल बर्डन. लीगल बर्डन इट नेवर शिफ्ट, इट रिमेन्स कॉन्स्टेंट, लेकिन एविडेंशियल बर्डन इट गेट्स स्विचेस, इट डज शिफ्ट. ठीक है, सेक्शन 101 डील्स विद लीगल बर्डन और बर्डन ऑफ प्रूफ रिलेटिंग टू प्रोसीजर. देखो सेक्शन 101 लीगल बर्डन के बारे में बात करता है या फिर बर्डन ऑफ प्रूफ रिलेटिंग टू प्रोसीजर, और ये जो सेक्शन है ये ओनर्स ऑफ प्रूफ या फिर एविडेंशियल बर्डन की बात करता है. ए ने बी के अगेंस्ट एक सूट फाइल किया, ठीक है, तो अभी ए के ऊपर लायबिलिटी थी, ए के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ था कि वो प्रूफ करे जो भी फैक्ट्स को असर्ट कर रहा है. अभी मीनवाइल ड्यूरिंग द सूट प्रोसीडिंग्स नोबडी गेव द एविडेंस, तो यहाँ पर ए विल लूज द केस एंड उसी के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ लाया करेगा. ठीक है, और ये जो बर्डन होता है ये स्विच करता है. ठीक है, अभी इलस्ट्रेशन देखते हैं. इन अ केस वेयर ए सूज बी फॉर मनी रिजल्टिंग फ्रॉम अ बॉन्ड, इस केस में जो ए है वो सू ए ने सू किया बी को अपनी मनी के रिगार्ड में कि ही वॉन्ट्स हिज मनी बैक, जो कि एक बॉन्ड इस दोनों ने एग्जीक्यूट किया था उससे रिजल्टेड जो भी मनी थी ए सूज फॉर दैट. सो बोथ द पार्टीज हैव अग्रीड टू द एग्जीक्यूशन ऑफ बॉन्ड बट बी अग्रीज इट वॉज कॉन्ट्रैक्टेड बाई फ्रॉड विच ए डिसअग्रीज. देखो जब ए ने सू किया बी को तब कोर्ट में दोनों आए तो दोनों ने ही बोला कि हाँ हमने बॉन्ड एग्जीक्यूट किया था. जो ए ने बात कही तो बी उसको अग्री कर रहा है कि हाँ हमने बॉन्ड एग्जीक्यूट किया था, लेकिन बी ये भी अग्री कर रहा है कि जो बॉन्ड एग्जीक्यूट किया गया था वो बाय फ्रॉड हुआ था. तो जब ए से ये बात पूछी गई ए ने मना कर दिया कि नहीं फ्रॉड के थ्रू नहीं हुआ था, लेकिन हाँ बॉन्ड एग्जीक्यूट हुआ था. सो इफ नो पार्टी कैन एस्टैब्लिश एन एविडेंस, तो अगर इस पॉइंट पे फ्रॉड के कॉन्सेप्ट पे कोई भी पार्टी अपना एविडेंस नहीं प्रोवाइड कर पाई, ठीक है, एस्टैब्लिश नहीं कर पाई, देन ए वुड विन. तो यहाँ पर क्या होगा, ए जीत जाएगा. As the bond had been contracted, but the case of fraud cannot be proved. देखो यहाँ पर शुरुआत में केस किसने स्टार्ट किया, ए ने. ए ने ये बोला कि मुझे अपना पैसा वापस चाहिए जो बॉन्ड से जो भी रिजल्टेड है. ठीक है, तो जो बात ए ने असर्ट की बी ने उसको अग्री किया, तो अल्टीमेटली जो ए ने असर्ट किया वो प्रूव हो गया. तो अभी ए की साइड से केस क्लियर हो गया, लेकिन बी ने फिर अपनी तरफ से ये असर्ट किया
कि जो बॉन्ड एग्जीक्यूट किया था ये फ्रॉड थ्रू फ्रॉड हुआ था, तो अभी बी के ऊपर ये एप्लीकेशन और बर्डन ऑफ प्रूफ लाई कर रहा था कि वो प्रूफ करे कि ये जो बॉन्ड एग्जीक्यूट हुआ है ये थ्रू फ्रॉड हुआ है. तो यहाँ पे जो अब बर्डन ऑफ प्रूफ लाई कर रहा है इट विल रेस्ट ऑन बी, और अगर प्रूफ नहीं होता है दोनों तरफ से कोई भी एविडेंस तो यहाँ पर ए विल विन दी केस. तो आई होप अब आपको ओनर्स ऑफ प्रूफ समझ में आ रहा होगा कि जो इनिशियल बर्डन था ये प्रूफ करने का कि कॉन्ट्रैक्ट हुआ है या नहीं हुआ है, बॉन्ड एग्जीक्यूट हुआ है, ये तो ए के ऊपर ही रहता फ्रॉम बिगनिंग टिल द एंड, वो ए के ऊपर ही एग्जिस्ट करता, दैट इज बर्डन ऑफ प्रूफ. लेकिन फिर जो बी ने बात बोली कि फ्रॉड से हुआ है नहीं, ये ओनर्स ऑफ प्रूफ हो गया, ये कॉरोबोरेटेड फैक्ट हो गया, तो अब इसे प्रूफ करने की जो लाइबिलिटी आ गई है, जो बर्डन ऑफ प्रूफ आ गया एट द एंड, वो अब बी के ऊपर है और बी को प्रूफ करना है ये चीज. ठीक है, दिस इज एविडेंशियल बर्डन. अभी इससे रिलेटेड दो केस लॉज हैं. पहला है त्रिरो वर्सेस देवराज AIR 1993. सो बिकॉज ऑफ द डिले इन कंस्ट्रक्टिंग द सूट द डिफेंडेंट हैड प्रेड द कोर्ट ओवर अ लिमिटेशन ऑफ द पीरियड. ठीक है, इस केस के अंदर क्योंकि क्या हुआ कि प्लेंटिव द्वारा सूट को कंस्ट्रक्ट करने में फाइल करने में डिले हो गया, तो डिफेंडेंट ने कोर्ट से प्रे किया कि सर यहाँ पे माय लॉर्डशिप यहाँ पे लिमिटेशन ऑफ द पीरियड हो गया, यहाँ पे टाइम बार हो गया है, ठीक है, तो आप प्रोसीडिंग हो ही नहीं सकती. सो हेयर द पोजिशन ऑफ द प्लेंटिव वॉज टू नो द कॉज ऑफ डिले. तो यहाँ पे प्लेंटिव किस पोजिशन में है, प्लेंटिव हैज टू नो, प्लेंटिव का ये ड्यूटी बनता है कि वो जाने कि क्या डिले का कारण रहा है, प्लस उसके ऊपर ये बर्डन ऑफ प्रूफ भी है कि इफ द केस वॉज विद इन द गिवन पीरियड वॉज ऑन द प्लेंटिव, कि वो ये प्रूव करे कोर्ट के सामने कि जो वो सूट कंस्ट्रक्ट करने में डिले नहीं हुआ है, लिमिटेशन ऑफ पीरियड नहीं हुआ है, विद इन द पीरियड ही उसने कंस्ट्रक्ट किया है सूट को. ठीक है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये जो बर्डन ऑफ प्रूफ लाई करता है ये प्लेंटिफ के ऊपर है. ठीक है, नेक्स्ट केस इज स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश वर्सेस श्रीकांत शिकारी 2004. सो द बर्डन ऑफ प्रूविंग कंसेंट इन रेप केस इज ऑन अक्यूज पर्सन. देखो, किसी भी रेप केस में ये प्रूव करना कि जो भी इंटरकोर्स हुआ था वो थ्रू कंसेंट हुआ था, कंसेंट थी विक्टिम की और उसके बाद ही इंटरकोर्स हुआ था, तो ये जो कंसेंट का बर्डन ऑफ प्रूफ है ये लाई करता है हमेशा रेप केसेस में अक्यूज पर्सन के ऊपर, क्योंकि वही ये बात कह रहा है, विक्टिम नहीं कह रही है बात, हमेशा अक्यूज ये बात कहता है कि थ्रू कंसेंट था, तो बर्डन ऑफ प्रूफ ऑफ कंसेंट लाइज ऑन द अक्यूज, इट इज नॉट ऑन द विक्टिम टू प्रूव द कंसेंट, इट इज ऑन द अक्यूज टू प्रूव दैट द विक्टिम वॉज कंसेंटेड. दिस वॉज हेल्ड इन स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश वर्सेज श्रीकांत शिकारी. ठीक है, चलिए, आई होप आपको दोनों ही सेक्शन समझ में आ गए होंगे. एक लीगल बर्डन की बात कर रहा है, एक एविडेंशियल बर्डन की बात कर रहा है, यहाँ ही सेक्शन 101 बर्डन ऑफ प्रूफ ऑफ प्रोसीजर की बात कर रहा है और सेक्शन 102 ओनर्स ऑफ प्रूफ की बात कर रहा है. अब हम आगे बढ़ते हैं सेक्शन 103 के टूवर्ड्स. सो बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू पर्टिकुलर फैक्ट. दिस सेक्शन सेड्स दैट बर्डन ऑफ प्रूफ रिगार्डिंग एनी पर्टिकुलर फैक्ट शैल लाई ऑन दैट पर्सन हु वॉन्ट्स द कोर्ट टू बिलीव इन इट्स एग्जिस्टेंस. ये कहते हैं कि बर्डन ऑफ प्रूफ किसी केस में उस पर्सन के ऊपर एग्जिस्ट करेगा जो कि कोर्ट को ये बिलीव कराना चाहता है कि ऐसी चीज एग्जिस्ट करती है. मतलब कोई फैक्ट को अगर कह रहा है कि ये ऐसा है तो उसी पर्सन के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो कोर्ट के सामने ये विश्वास दिलाए कि हाँ ऐसी चीज़ एग्जिस्ट करती है, अनलेस द लॉ रिक्वायर्स सम पर्टिकुलर पर्सन टू प्रूव दैट फैक्ट. कि हाँ, अगर एक्सेप्शन ये कि अगर कोर्ट चाहते हैं कोई पर्टिकुलर पर्सन ही उस फैक्ट को प्रूव करे तो वो एक्सेप्टेड है, वो अलग चीज़ हो गई, लेकिन अदरवाइज जो पर्सन ये बात कह रहा है कि ऐसी चीज़ है, ये पर्टिकुलर फैक्ट लाई करता है, तो उसी पर्सन को कोर्ट के सामने ये प्रूफ करना होगा. इस प्रिंसिपल को क्या कहते हैं, रूल ऑफ कन्वीनियंस ऑफ द बर्डन ऑफ प्रूफ. ठीक है, अब इसका एक इलस्ट्रेशन बताती हूँ. इफ ए सूज बी फॉर थेफ्ट, ए ने बी को सू किया फॉर थेफ्ट, एंड नाउ डिजायर द कोर्ट टू एक्सेप्ट दैट बी एडमिटेड कमिटिंग द थेफ्ट टू सी. देखो, ए ने बी को सू किया कि बी ने थेफ्ट कमिट किया है, ठीक है, और वो कोर्ट के सामने ये कहना चाह रहा है कि बी ने अपना जो गुनाह है कि उसने चोरी की थी वो उसने सी के सामने एडमिट कर दी है, और वो चाहता है ए कि ये बात कोर्ट मान ले, तो भी ए को ये बात प्रूव करनी होगी कि बी ने ये बात सी के सामने कही थी. ठीक है, तो ए के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ आ जाता है. एंड इफ बी डिनाइज इट, और अगर बी मना करता है कि नहीं ऐसा नहीं है, मैंने किसी के सामने अपना गुनाह नहीं कबूल किया, मैंने चोरी नहीं की, तो अभी बी को प्रूफ करना पड़ेगा कि ऐसा नहीं है और जो ए कह रहा है वो गलत है. तो पहले इनिशियली तो क्योंकि ए ने जो बात की उसका बर्डन उसके ऊपर आ जाता है, लेकिन अगर कोई उसका कटाक्ष कर रहा है, मतलब बी ने अगर उसको डिनाई किया, तो अभी बर्डन ऑफ प्रूफ जो है, ओनर्स ऑफ प्रूफ जो है, इट गेट्स शिफ्ट टू बी, एंड नाउ बी हैज टू प्रूव वट एवर ही इज असर्टिंग. प्रोविजन प्रोवाइडेड है अंडर सेक्शन 103. ठीक है, नाउ सेक्शन 104, बर्डन ऑफ प्रूविंग द फैक्ट टू बी प्रूव टू मेक एविडेंस एडमिसिबल. इट स्टेट्स दैट व्हेन एडमिसिबिलिटी ऑफ वन फैक्ट डिपेंड अपॉन द एग्जिस्टेंस एंड एडमिसिबिलिटी ऑफ अनदर फैक्ट, द पार्टी हु वांट्स टू एडमिट सच फैक्ट मस्ट प्रूव द अदर फैक्ट ऑन विच एडमिसिबिलिटी डिपेंड्स. बहुत कंफ्यूजिंग सा लग रहा है, बट है नहीं, आई टेल यू. देखो, जब किसी केस के अंदर किसी एक फैक्ट की एडमिसिबिलिटी प्रूव करनी होती है और उसकी जो एडमिसिबिलिटी है वो किसी दूसरे फैक्ट के ऊपर डिपेंड करती है,
when the admissibility of one fact depends upon the admissibility of another fact. So जो party जो उस fact को admit कर रही है उसकी उसके ऊपर ये burden of proof आया था कि पहले वो उस दूसरे fact को prove करे, उसकी admissibility को prove करे, उसके बाद ही जो वो actual fact उसका burden of proof फिर उस पर lie करेगा. फिर बताती हूँ, अगर एक पार्टी कोई चीज़ एडमिट कर रही है, ठीक है, किसी एक फैक्ट के बारे में असर्ट कर रही है, लेकिन उसकी एडमिसिबिलिटी जो है वो किसी अनदर फैक्ट के ऊपर डिपेंड कर रही है, उसकी एग्जिस्टेंस और उसकी एडमिसिबिलिटी पे डिपेंड कर रही है, तो भी पार्टी हु वांट्स टू एडमिट सच फैक्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल ही हैज़ टू प्रूव दैट अदर फैक्ट ऑन विच द एडमिसिबिलिटी डिपेंड्स. ठीक है, ये सेक्शन 104 बोल रहा है. इसका इलस्ट्रेशन क्या कहता है, ए विशेज टू प्रूव अ डाइंग डिक्लेरेशन बाय बी. ए ये कह रहा है कोर्ट के सामने कि बी ने डाइंग डिक्लेरेशन दिया है, ठीक है, ए बी ने डाइंग डिक्लेरेशन दिया है, ठीक है, और उसे ये चीज़ प्रूव करनी है. तो इसे प्रूव करने से पहले ए को ये प्रूव करना होगा कि बी मर गया है, बी की डेथ हुई है. तो क्योंकि यहाँ पे डाइंग डिक्लेरेशन बाय बी ये हो गया वन फैक्ट, और उसको प्रूव करने उसके एडमिसिबिलिटी प्रूव करने के लिए इट इज़ इंपॉर्टेंट टू प्रूव अनदर फैक्ट ऑफ दैट बी हैज़ डाइड. तो पहले ए को ये प्रूव करना होगा कि बी हैज़ डाइड. ठीक है, आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा 104 क्या है. अब आते हैं 105 के ऊपर. बर्डन ऑफ प्रूविंग दैट केस ऑफ अक्यूज कम्स विद इन एक्सेप्शंस. ये प्रूव करना कि जो अक्यूज ने क्राइम किया है वो विद इन एक्सेप्शंस आता है. अभी एक्सेप्शंस हम सब ने पढ़े हैं. कहाँ पढ़े हैं हमने? इंडियन पिनल कोड के अंदर. आप सबको याद होना चाहिए कि हमने जनरल एक्सेप्शंस पढ़े थे फ्रॉम सेक्शन 76 टू सेक्शन 106. जनरल एक्सेप्शंस और राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस. ठीक है, चैप्टर 4 ऑफ इंडियन पिनल कोड. दिस सेक्शन ओनली अप्लाइज टू क्रिमिनल केसेस. देखो, ये जो सेक्शन 105 है ये क्रिमिनल केसेस पर ही सिर्फ और सिर्फ अप्लाई होता है. इट डजन अप्लाई ऑन सिविल केसेस. द प्रिसीडिंग केसेस अप्लाइड टू सिविल एज वेल एज क्रिमिनल केसेस. देखो, ऊपर हमने जितने भी सेक्शंस पढ़े और आगे जितने भी सेक्शन पढ़ेंगे वो सिविल और क्रिमिनल दोनों पे लाइक एग्जिस्ट करते हैं, अप्लाई होते हैं. लेकिन ये जो सेक्शन है 105, ये इकलौता सा सेक्शन है जो सिर्फ और सिर्फ क्रिमिनल केसेस पर ही अप्लाई होता है. और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, हमें पता होनी चाहिए. कई बार ये आ जाता है पेपर में. ठीक है, so if an accused has been established to be guilty of an offence and he takes a defence of any of the general exception under IPC 1860 or any other defence provided in any act. यहाँ बोल रहे हैं कि अगर accused के खिलाफ ऐसा establish किया गया कि वो guilty है किसी offence का, उसने कोई offence commit किया है, ठीक है, लेकिन वो यहाँ पर अपने defence में ये defence ले रहा है कि वो उसका जो crime है वो जो उसने act commit किया है वो general exceptions के अंदर आता है, चाहे वो IPC के अंदर provided हो या फिर किसी और भी act के अंदर, विद इन विच ऑफेंस हैज कमिटेड, और उसके अंतर्गत ही ऑफेंस कमिट हुआ है. अक्यूज हैज़ अ बर्डन ऑफ प्रूफ टू प्रूव इट. तो यहाँ पर क्योंकि अक्यूज ये बात असर्ट कर रहा है कि जो मैंने कमिट किया है एक्ट वो जनरल एक्सेप्शन का पार्ट है या और भी जो भी डिफेंसेज किसी एक्ट के अंदर है उसके अंदर आता है, तो अक्यूज के ऊपर ये बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो कोर्ट के सामने प्रूव करे दैट इट लाइज विद इन दोज एक्सेप्शन. ठीक है, इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं. When A, who is accused of murder, alleges that because of lunacy, he is unaware of the nature of the fact, the burden of proof rests on A. देखो, अभी A के खिलाफ बोला गया कि उसने मर्डर किया है. A को accused consider किया गया of murder. तो अभी क्योंकि A अपने डिफेंस में ये बोल रहा है कि ड्यू टू सम मेंटल डिसऑर्डर, अपने पागलपन अनसाउंडनेस ऑफ माइंड के कारण उसको पता ही नहीं था कि वो क्या किस नेचर का एक्ट कमिट कर रहा है, उसे पता ही नहीं था कि वो क्या कर रहा है. तो ये एक एक्सेप्शन है, हम सबको पता है जनरल एक्सेप्शन है. तो अभी बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो ए के ऊपर लाई कर रहा है कि वो ये प्रूफ करे कि ड्यू टू ल्यूनेसी ही डिडंट नो द नेचर ऑफ द फैक्ट दैट ही इज कमिटिंग अ मर्डर. ठीक है, अभी नेक्स्ट इलस्ट्रेशन क्या है. एन अक्यूज ऑफ मर्डर अलेजेस दैट बिकॉज ऑफ सडन प्रोवोकेशन ही लॉस्ट सेल्फ कंट्रोल, द बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑन ए. सेम चीज है कि अगर कोई पर्सन है, कोई अक्यूज है, वो मर्डर के लिए मर्डर के अगेंस्ट चार्जेस लगे हैं, ठीक है, और वो ये कह रहा है अपने फेवर में कि वो सडन प्रोवोकेशन में आके उसने ऐसा क्राइम कर दिया और अपना सेल्फ कंट्रोल खो चुका था. ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ प्रूफ करने का भी जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो एक उस अक्यूज के ऊपर ही लाई करता है. ठीक है, आई होप यू आर गेटिंग इट नाउ. केस लॉ वेरी इंपॉर्टेंट के एम नानावती वर्सेज स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, AIR 1962 का केस है. इन दिस केस अ नवाल ऑफिसर वॉज हेल्ड गिल्टी ऑफ मर्डरिंग हिज वाइफ्स पैरामर. इस केस में क्या है कि नवाल ऑफिसर थे, उनको गिल्टी कंसिडर किया गया कि उन्होंने अपनी वाइफ के पैरामर मतलब अपने वाइफ के लवर को का मर्डर किया है, उनके ऊपर ये चार्जेस लगे हैं. ठीक है, तो यहाँ पर The accused could not prove that he fired the shot accidentally or in self-defense. तो यहाँ पर वो अपने डिफेंस में ये प्रूव ही नहीं कर पाए कि वो किसी जनरल एक्सेप्शन के अंदर आते हैं कि उन्होंने थ्रू एक्सीडेंट उनका शॉट लग गया, ठीक है, या फिर सेल्फ डिफेंस में वैसा कर रहे थे, और वो ऐसा नहीं प्रूव कर पाए इसलिए वो गिल्टी कंसिडर किए गए. ये बिल्कुल सेम ऑलमोस्ट ये जो स्टोरी है ये रुस्तम मूवी है उससे रिलेटेड है. ठीक है, नेक्स्ट केस है दया भाई वर्सेज स्टेट ऑफ गुजरात, AIR 1964. इन दिस सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट इट इज़ अ ड्यूटी ऑफ प्रोसिक्यूशन
टू एस्टेब्लिश बियॉन्ड रीजनेबल डाउट द अक्यूज कमिटेड द ऑफेंस, कि प्रोसिक्यूशन के ऊपर बियॉन्ड रीजनेबल डाउट ड्यूटी है कि वो प्रूव करे कि अक्यूज ने कोई ऑफेंस कमिट किया है. इफ द अक्यूज प्लीड्स इनसेनिटी इट इज हिज ड्यूटी टू प्रूव सो. लेकिन अगर अक्यूज जो है वो अपने फेवर में ये प्रूव करता है कि वो पागल है, ठीक है, इनसेनिटी के कारण उसने ऐसा कर दिया था, तो अभी उसके ऊपर ड्यूटी है और उसके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो प्रूव करे कि ड्यू टू इनसेनिटी ही डिड दैट एक्ट. सो एंड हिज बर्डन ऑफ प्रूफ इज नॉट एज हाई एज दैट ऑफ द प्रोसिक्यूशन. लेकिन जो उसका बर्डन ऑफ प्रूफ है वो उतना हाई नहीं जितना प्रोसिक्यूशन का बर्डन ऑफ प्रूफ होता है, दैट इज बियॉन्ड रीजनेबल डाउट. सो इफ द एविडेंस प्रोवाइडेड बाय अक्यूज डज नॉट क्रिएट बियॉन्ड एन एब्सोल्यूट डाउट बट इवन अ रीजनेबल डाउट रिगार्डिंग द इंग्रीडियंट्स ऑफ एन ऑफेंस ही कुड बी एक्विटेड. देखो बियॉन्ड रीजनेबल डाउट का कॉन्सेप्ट सिर्फ प्रोसिक्यूशन पर लागू होता है, अक्यूज के रिगार्ड में नहीं. कि अगर अक्यूज को कोई बर्डन ऑफ प्रूफ है तो उसको बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूफ करने की जरूरत नहीं है. अगर उसने स्लाइट रीजनेबल डाउट भी प्रूफ कर दिया है, ठीक है, रीजनेबल डाउट रह गया फिर भी उसने अगर अपना पार्ट प्रूफ कर दिया है तो उसको एक्विटल मिल सकता है. लेकिन प्रोसिक्यूशन को अपने पार्ट पर जो भी प्रूफ करना है वो उसको बियॉन्ड रीजनेबल डाउट मतलब 100% लेवल पर प्रूफ करना होगा. लेकिन ये चीज अक्यूज के साथ नहीं है. तो ये हेल्ड हुआ दया भाई वर्सेस स्टेट ऑफ गुजरात में. तो ये हमारा सेक्शन 105 भी हो गया. अब आते हैं सेक्शन 106 के ऊपर. बर्डन ऑफ प्रूविंग फैक्ट स्पेशली विद इन द नॉलेज, मतलब किसी ऐसे फैक्ट को प्रूव करना जो कि पर्टिकुलरली किसी पर्टिकुलर पर्सन की नॉलेज में होगा, ठीक है, स्पेशली विद इन द नॉलेज. सो इट स्टेट्स दैट इफ एनी एक्ट इज स्पेशली विद इन द नॉलेज ऑफ एनी पर्सन द बर्डन ऑफ प्रूविंग दैट फैक्ट इज अपॉन हिम. कि अगर किसी चीज की किसी भी तथ्य की जानकारी किसी पर्टिकुलर पर्सन को ही है तो उसको उसका जो बर्डन ऑफ प्रूफ है उस फैक्ट को प्रूव करने का वो उसी पर्सन पे लाए करता है. द प्रिंसिपल बिहाइंड दिस सेक्शन इज एन एप्लीकेशन ऑफ द मैक्सिम रेस इप्सा लॉक्विटा. और जो प्रिंसिपल है ये जो सेक्शन 106 का, ये हमारा जो एक मैक्सिम है, वेरी फेमस मैक्सिम, रेस इप्सा लॉक्विटा, द मैटर स्पीक फॉर इट्स सेल्फ, उसी पर ये बेस्ड है, ठीक है. अब इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं. व्हेन अ पर्सन इज चार्ज विद ट्रैवलिंग विदाउट अ टिकट, ये बैरक में भी है ये इलस्ट्रेशन. व्हेन अ पर्सन इज चार्ज विद ट्रैवलिंग विदाउट अ टिकट द बर्डन लाइज ऑन हिम टू प्रूव इट एज अ फैक्ट दैट ही बॉट अ टिकट इज ओनली नोन टू हिम. कि अगर एक केस में एक पर्सन के ऊपर ये चार्ज लगता है कि वो बिना टिकट के ट्रैवल करना था, और बिना टिकट के ट्रैवल करना एक क्राइम है. तो अब जो बर्डन है वो उसी के ऊपर लाया करता है कि वो ये प्रूव करे कि नहीं उसने टिकट खरीदी थी. क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो ट्रैवल कर रहा है तो उसे पता होगा कि उसने टिकट खरीदी थी, गिर गई ये क्या हुआ, तो उसे ही प्रूव करना होगा कि उसने टिकट खरीदी थी, तभी वो बच सकता है, वरना ही विल बी हेल्ड गिल्टी, ठीक है. तो ये इलस्ट्रेशन हो गया. एक केस है हमारे पास ईश्वर राय वर्सेज कर्नाटका, AIR 1994 का केस है. सो इफ अ मैन एंड वुमन इज फाउंड हाइडिंग अंडर द बेडरूम ऑफ द डिसीज्ड हु डाइड बिकॉज ऑफ इंजरी सस्टेन्ड, द टू फाउंड मस्ट प्रूव द लाई इज अपॉन देम एंड एक्सप्लेन देयर प्रेजेंस इन द रूम एज टू द सर्कमस्टांस टू द डेथ फाउंड. देखो क्या होता है कि एक केस में एक पर्सन मरा हुआ पाया गया, ठीक है, और उसके ऊपर काफ़ी सारी इंजरीज हो गई थी, ठीक है, उस काफ़ी घाव हुआ हो गए थे. तो एक मैन और एक वुमेन उसी बेडरूम में छुपे हुए मिले जिस बेडरूम के अंदर वो डिसीज पर्सन की बॉडी पड़ी हुई थी इंजरीज से सस्टेन, ठीक है, वो दोनों वहीं से हम पाए गए थे. सो द टू फाउंड मस्ट प्रूफ, तो अब वो जो दोनों पाए गए थे उस रूम के अंदर उनके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो ये प्रूव करें कि जो भी उनके अगेंस्ट एलिगेशन लगे हैं वो क्या है, सच है झूठ है, प्लस वो उस रूम में क्यों थे, मतलब उनकी प्रेजेंस का क्या कारण था, ठीक है, और उसका क्या इंटरकनेक्शन है विद द डेथ जो कि डेड बॉडी पाई गई है. तो ये सारी जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो उस मैन और वेमेन के ऊपर ही लाए करती है. तो ये क्योंकि उसकी जान क्योंकि वही दोनों उस कमरे में थे जहां पे वो डेड बॉडी सस्टेन विद द इंजरीज लाए कर रही थी. तो जो क्योंकि देवर विद इन द यू नो विद द स्पेशल नॉलेज तो दे हैड टू प्रूव द सेम. ईश्वर राय वर्सेस कर्नाटका, ये हो गया 106. नाउ 107, बर्डन ऑफ प्रूविंग डेथ ऑफ पर्सन नोन टू हैव बीन अलाइव विद इन 30 years. So in a situation of controversy whether a person is dead or alive and it is established that he had been alive for the last 30 years, the burden of proving that he is not alive is on the person who states it. देखो एक सिचुएशन है कि एक कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है कि एक आदमी मरा हुआ है या जीवित है. ऐसी सिचुएशन आ रही है, इसे लोगों के अंदर क्वेश्चन आ रहा है कि एक आदमी जिंदा है या मरा हुआ है, और ये मतलब ये इस्टेब्लिश हो गया है कि वो आदमी पिछले 30 साल से जीवित था. पिछले 30 साल से सब जितने भी उसके जानकार थे सब ने उससे बातचीत की, सब उससे मिले जुले हैं और 30 साल से वो जीवित था. तो जो पर्सन ये बोल रहा है कि वो व्यक्ति जिंदा नहीं है, वो व्यक्ति मर चुका है, तो उसी पर्सन के ऊपर ये बर्डन ऑफ प्रूफ लाया करता है दैट ही हैज टू प्रूव दैट द पर्सन जिसके रिगार्ड में वो कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है ही इज नो मोर और ही इज नॉट अलाइव, ठीक है. सेक्शन 107 क्लियर. नाउ 108 भी इससे रिलेटेड ही कुछ ना कुछ है. बर्डन ऑफ प्रूविंग दैट पर्सन इज अलाइव हु हैज नॉट बीन हर्ड ऑफ फॉर 7 years, कि किसी ऐसे पर्सन को प्रूव करना कि वो जिंदा है मरा हुआ जो कि 7 साल से जिसके बारे में किसी ने कुछ सुना ही नहीं. सो इट स्टेट्स दैट इफ अ पर्सन हु हैज डिसअपियर्ड
जो कि गायब हो चुका है, ठीक है, मिल नहीं रहा है एंड हैज बीन अनहर्ड फॉर 7 ईयर्स, और जिसके बारे में 7 साल से किसी ने नहीं सुना, स्पेशली दोज हु वुड नेचुरली हैव हर्ड ऑफ हिम, मतलब वो लोग जो उससे मिलते जुलते रहते थे, उसके घर वाले हो गए, उसके रिश्तेदार हो गए, उसके दोस्त हो गए, उन लोगों ने भी पिछले 7 साल से उसको नहीं देखा है. इफ ही वर अलाइव, अगर वो जीवित होते तो, ठीक है, दैट पर्सन वुड बी प्रिज्यूम टू बी डेड, तो ऐसे व्यक्ति को मृत कंसिडर किया जाएगा कि वो व्यक्ति जिंदा नहीं, इज नो मोर, ठीक है. दिस प्रिजम्पशन अराइजेज व्हेन अ क्वेश्चन ऑफ हिम बीइंग अलाइव और डेड अराइजेज इन द कोर्ट. ये जो प्रिजम्पशन है ये तब अराइज हो रही है कि जब किसी पर्सन ने, जब किसी केस के अंदर ये कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट होगी वो पर्सन जीवित है या नहीं है, ये इशू क्रिएट हो रहा है, ठीक है. एंड द पर्सन हु क्लेम दैट द पर्सन इज अलाइव हैज टू प्रूव इट. तो ऐसी सिचुएशन में कि जहाँ पर पिछले 7 साल से वो व्यक्ति के बारे में ना किसी ने सुना, ना किसी ने उसको देखा, लेकिन अब 7 साल के बाद कोई व्यक्ति, कोई और पर्सन ये बोल रहा है कि वो पर्सन जिंदा है, तो फिर बर्डन ऑफ प्रूफ उसी के ऊपर लाया कर रहा है कि वो प्रूव करे कि वो व्यक्ति जिंदा है, जो कि 7 साल से किसी ने उसके बारे में नहीं सुना था, ना ही किसी ने देखा था, ठीक है. तो बर्डन ऑफ प्रूफ उस पर्सन के ऊपर लाया करता है. तो हो गया हमारे 108. सेक्शन 109, बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू द रिलेशनशिप इन द केसेस ऑफ पार्टनर्स, लैंडलॉर्ड्स, टेनेंट्स, प्रिंसिपल्स एंड एजेंट, ठीक है. ये क्या कहता है, व्हेन अ क्वेश्चन अराइजेज एज टू वेदर सर्टेन पर्संस आर पार्टनर्स, लैंडलॉर्ड्स एंड टेनेंट्स और प्रिंसिपल एंड एजेंट, कि अगर कोई क्वेश्चन ऐसा अराइज होता है किसी केस के अंदर कि ये जो लोग हैं ये आपस में पार्टनर्स हैं या नहीं है, ये लैंडलॉर्ड एंड टेनेंट हैं या नहीं है, प्रिंसिपल एजेंट है या नहीं है, मतलब ये लोग इस रिलेशनशिप में हैं या नहीं है, इट हैज़ बीन शोन दैट दे हैव बीन एक्टिंग एज सच, और ऐसा मतलब दिखाया गया कि वो लोग एक्चुअल में ऐसा उसी रिलेशनशिप में एक्ट कर रहे थे, मतलब जो प्रिंसिपल और एजेंट के रिलेशनशिप में ही थे, लैंडलॉर्ड और टेनेंट के रिलेशनशिप में ही थे. द कोर्ट प्रिज्यूम्स देम टू बी सो रिलेटेड, और फिर कोर्ट भी उस केस में उनको वैसा ही प्रिज्यूम करेगा कि वो लोग उसी रिलेशनशिप में थे. इफ अ पर्सन डिनाइज द रिलेशनशिप और अफर्म्स दैट द सेम हैज बीन सीज्ड, कि लेकिन अगर कोई पर्सन अगर ये बोलता है कि नहीं ये लोग इस रिलेशनशिप में नहीं है, या फिर बोलता है कि इनकी जो रिलेशनशिप है वो सीज हो चुकी है, देन द बर्डन ऑफ प्रूफ दैट दे वर नेवर रिलेटेड और हैव सीज टू रिलेट लाइज ऑन हिम. तो ये जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ये प्रूव करने का कि वो लोग इस रिलेशनशिप में नहीं है, प्रिंसिपल एजेंट के या लैंडलॉर्ड टेनेंट के या पार्टनर्स के, या फिर जो इनकी रिलेशनशिप है ये सीज हो चुकी है, उस चीज को प्रूव करने का बर्डन उसी पर्सन के ऊपर है जो डिनाई कर रहा है कि इनकी रिलेशनशिप अब नहीं है, या फिर ये अफर्म कर रहा है कि इनकी रिलेशनशिप अब सीज हो चुकी है. दैट बर्डन लाइज ऑन दैट पर्सन हु इज अफर्मिंग और असर्टिंग द सेम, ठीक है. ये जितने भी आपके अभी जो हमने बात की सेक्शन हैं, जैसे 107 था, 8 हो गया, 9 हो गया, सब प्रिजम्पशन की बात कर रहे हैं, प्रिज्यूम कर रही है कोर्ट. अब है सेक्शन 110, बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू द ओनरशिप. सो दिस सेक्शन स्टेट्स दैट इफ द क्वेश्चन इज वेदर अ पर्सन इज द ओनर ऑफ एनीथिंग ऑफ विच ही इज शोन टू बी इन पोजेशन, अगर क्वेश्चन ये अराइज होता है कि कोई पर्सन किसी एक चीज जिसके रिगार्ड में क्वेश्चन अराइज हुआ है उसका ओनर है या नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक्चुअली दिखाया जा रहा है कि वो उसका ओनर है, ही इज इन पोजिशन ऑफ दैट थिंग एंड ही इज द ओनर ऑफ दैट थिंग. द बर्डन ऑफ प्रूविंग दैट ही इज नॉट द ओनर ऑफ दैट थिंग ऑज ऑन द पर्सन अफर्मिंग दैट ही इज नॉट द ओनर. तो यहाँ पर बर्डन ऑफ प्रूफ ये प्रूव करने का कि वो उसका ओनर नहीं है, वो उस व्यक्ति के ऊपर होगा जो ये बोल रहा है कि वो व्यक्ति उस चीज का ओनर नहीं है. मतलब इसका छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ कि ए के पास एक पीस ऑफ लैंड है, ठीक है, आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल, ए के पास एक पीस ऑफ लैंड है, ठीक है, और वही उसका ओनर है और यही दिखाया भी जा रहा है. अब एक दूसरा पर्सन आके ये बोल रहा है कि नहीं ए इसका ओनर नहीं है, ठीक है, वही चीज़ को अफर्म कर रहा है कि ए इसका ओनर नहीं है. तो अभी जो बर्डन ऑफ प्रूफ है कि ए इसका ओनर नहीं है, ये प्रूफ करने की जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ये बी के ऊपर है, बी को ये प्रूफ करना है क्योंकि बी ही ये चीज़ असर्ट कर रहा है कि ए इसका ओनर नहीं है, ठीक है. तो ये हो गया बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू दी ओनरशिप, ठीक है. नाउ सेक्शन 111, प्रूफ ऑफ गुड फेथ इन ट्रांजेक्शन्स वेयर वन पार्टी इज इन रिलेशन ऑफ द एक्टिव कॉन्फिडेंस, ठीक है, यहाँ पे एक्टिव कॉन्फिडेंस की बात हो रही है. सो दिस सेक्शन स्टेट्स दैट इफ अ पर्सन इंजॉयज द एक्टिव कॉन्फिडेंस ऑफ द अदर. एक्टिव कॉन्फिडेंस क्या होता है, मतलब किसी पर्सन का किसी दूसरे पर्सन के ऊपर कोई इम्पैक्ट है, हैवी इम्पैक्ट है, ठीक है, उसको बोलते हैं एक्टिव कॉन्फिडेंस. तो अगर कोई पर्सन दूसरे पर्सन के ऊपर एक एक्टिव कॉन्फिडेंस इंजॉय कर रहा है, सो ही मस्ट एक्ट इन गुड फेथ टू द अदर. तो उसकी ये लाइबिलिटी है कि वो उस पर्सन के साथ गुड फेथ में एक्ट करे. जैसे कि एक्टिव कॉन्फिडेंस हमारा पेरेंट्स का बच्चों के ऊपर होता है, डॉक्टर का पेशेंट के ऊपर होता है, ये होता है एक्टिव कॉन्फिडेंस. दे आर हैविंग द इम्पैक्ट ओवर द अदर एंड द बर्डन लाइज अपॉन हिम टू प्रूव दैट ही डिड एक्ट इन गुड फेथ इफ डिस्प्यूट अराइजेस. तो अगर कभी भी फ्यूचर में कोई भी डिस्प्यूट अराइज होता है, ठीक है, तो जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ये प्रूव करने का कि जो पर्सन एक्टिव कॉन्फिडेंस में था उसने गुड फेथ में एक्ट किया, वो उसी पर्सन के ऊपर रहेगा जो कि गुड एक्टिव कॉन्फिडेंस में वर्क कर रहा था. इट बेसिकली डिपेंड्स ऑन लॉ ऑफ इक्विटी. ये बेसिकली लॉ ऑफ इक्विटी की बात करता है. देखो एक्टिव कॉन्फिडेंस के रिलेशनशिप में कौन कौन आता है, फादर सन, या फादर इज एंजॉइंग द एक्टिव कॉन्फिडेंस टू हिज सन, एडवोकेट क्लाइंट, लैंडलॉर्ड टेनेंट, द
डॉक्टर पेशेंट, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं इस तरह के रिलेशनशिप का, ठीक है। अब इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं कि कैसे बर्डन ऑफ प्रूफ लाए करते हैं। सो द गुड फेथ ऑफ सेल बाय क्लाइंट टू एन एडवोकेट इज इन क्वेश्चन इन अ सूट ब्रॉट बाय द क्लाइंट, कि एक केस के अंदर क्वेश्चन अराइज हुआ, एक क्या हुआ था कि क्लाइंट ने एडवोकेट के अगेंस्ट एक सूट फाइल कर दिया। तो अभी क्वेश्चन ये था कि क्या एक सेल के रिगार्ड में कोई इशू था, तो उसमें क्या एडवोकेट ने गुड फेथ में काम किया या अपना एक्टिव कॉन्फिडेंस में गुड फेथ में काम किया क्लाइंट के टुवर्ड्स या नहीं। तो बर्डन ऑफ प्रूविंग द गुड फेथ ऑफ द ट्रांजैक्शन इज ऑन द एडवोकेट, तो उस ट्रांजैक्शन से रिलेटेड बर्डन ऑफ प्रूफ कि उसने गुड फेथ में एक्ट किया है वो एडवोकेट के ऊपर लाए करता है, क्योंकि दैट ही इंजॉयड द एक्टिव कॉन्फिडेंस टुवर्ड्स हिज क्लाइंट। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बर्डन ऑफ प्रूफ इन ट्रांजैक्शन वेयर वन पार्टी इज इन रिलेशन ऑफ द एक्टिव कॉन्फिडेंस। प्रिजम्पशन एज टू द बर्डन ऑफ प्रूफ, the provisions of section 111A to 114 lays down certain specific conditions that define the party upon which the burden of proof lies. They state the exceptions to the doctrine of innocent until proved guilty. देखो अब जो इससे आगे हम जितने भी section पढ़ने वाले हैं basically वो जो हमारी basic doctrine है कि innocent until proved guilty उसके exceptions हैं सारे के सारे, ठीक है। क्योंकि अभी तक जितने सेक्शन पढ़े थे उसमें जो भी अक्यूज था उसे कुछ प्रूफ नहीं करना था, लेकिन आगे ऐसा हो सकता है कि प्रूफ करना हो, हम वो देखेंगे सर्कमस्टांसिस कैसी कैसी अराइज हो रही हैं। दीज कंडीशंस गो अगेंस्ट द डॉक्ट्रिन बाय शिफ्टिंग ओनली द अक्यूज टू प्रूव हिज इनोसेंस एज अपोज टू द प्रोसिक्यूशन प्रूविंग द गिल्टी। ठीक है, आप देखते हैं क्या क्या है। पहला है सेक्शन 111A, प्रिजम्पशन एज टू सर्टेन ऑफेंसेस। इट स्टेट्स दैट अ पर्सन अक्यूज ऑफ द कमीशन ऑफ सर्टन ऑफेंसेज अंडर IPC सच एज कॉन्स्पिरेसी अगेंस्ट गवर्नमेंट एक्सेट्रा इन अ डिस्टर्ब्ड एरिया इज प्रिज्यूम टू बी गिल्टी एंड मस्ट प्रूव इज इनोसेंस, हैंस बर्डन ऑफ प्रूफ लेज ऑन हिम। बेसिकली ये बोलते हैं कि अगर किसी पर्सन के ऊपर ये किनो चार्जेस लगे हैं, उसको बोला गया कि ये अक्यूज है कोई पर्टिकुलर ऑफेंसेज को उसने कमिट किया है, जैसे कि कॉन्स्पिरेसी अगेंस्ट गवर्नमेंट एक्सेट्रा, और अगर किसी स्पेसिफाइड एरिया में किया है, जैसे कि स्पेसिफाइड डिस्टर्ब्ड एरिया में किया है और वो उसके लिए गिल्टी प्रिज्यूम किया जा रहा है, तो उसके ऊपर ये प्रूफ कर उसके ऊपर ये बर्डन ऑफ प्रूफ है, वो प्रूव करेगा कि वो इनोसेंट है और उसने वो नहीं कमिट किया है। ठीक है, तो प्रिजम्पशन एज टू दी सर्टेन ऑफेंसेज, कुछ सर्टेन ऑफेंसेज 111A में आप उन्हें पढ़िएगा आपको वह चलेगा। ठीक है, नाउ सेक्शन 112, बर्थ ड्यूरिंग मैरिज कंक्लूसिव प्रूफ ऑफ लेजिटिमेसी। क्या है इसमें, इट लेज डाउन दैट इन द इवेंट अ चाइल्ड इज बॉर्न ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ मैरिज और विद इन 280 days ऑफ इट्स डिसोल्यूशन ही मे बी प्रिज्यूम टू बी द लेजिटिमेट चाइल्ड ऑफ हिज फादर। इसमें यह बोला गया है कि अगर कोई बच्चा शादी के दौरान मतलब विद इन द कोर्स ऑफ मैरिज अगर पैदा होता है या फिर डिसोल्यूशन के मतलब डाइवोर्स के 280 days के विद इन पैदा होता है, ठीक है, तो वो अपने फादर का लेजिटिमेट चाइल्ड कंसिडर किया जाएगा, ये प्रिज्यूम करती है कोर्ट। तो यही है कंक्लूसिव प्रूफ है उस बच्चे की लेजिटिमेसी का, अनलेस इट कैन बी शोन दैट द पार्टीज टू द मैरिज हैड नो एक्सेस टू ईच अदर एट एनी टाइम व्हेन ही कुड हैव बीन बीगॉटन। लेकिन हाँ, ये एक्सेप्शन है कि अगर दोनों ही पार्टीज जो मैरिज ने एक दूसरे को भी एक्सेस ही नहीं किया ड्यूरिंग द एंटायर मैरिज, ठीक है, और इवन आफ्टर दैट डिसोल्यूशन, तो फिर ये वो क्वेश्चन अराइज होगा, ठीक है, उसकी लेजिटिमेसी के रिगार्ड में। नाउ वी आर हैविंग अ केस लॉ श्रीमती दुख्तार वर्सेज मोहम्मद फारूक AIR 1987। सो फादर वुड हैव द बर्डन टू प्रूव दैट द चाइल्ड इज नॉट हिज और वुड ओव द सेम ऑब्लिगेशन एज ही वुड टू अ लेजिटिमेट चाइल्ड। तो यहाँ पे इस केस में बोला गया फादर के ऊपर बर्डन है कि वो प्रूव करे कि वो बच्चा उसका नहीं है, अगर वो ये क्लेम करे कि वो बच्चा उसका नहीं है तो उसे ही प्रूव करना होगा, अदरवाइज ही हैज टू ओव द सेम ऑब्लिगेशन एज ही वुड टू अ लेजिटिमेट चाइल्ड। अदरवाइज वो सेम ऑब्लिगेशन अपनी ओव करेगा उस बच्चे के टूवर्ड्स जो कि वो अपने लेजिटिमेट चाइल्ड के टूवर्ड्स करेगा। ठीक है, यही हेल्ड हुआ था इस केस में। नेक्स्ट केस इज तिस्का दत्ता वर्सेज स्टेट AIR 2004। सो दिल्ली हाई कोर्ट हेल्ड दैट No party could be subjected to a scientific test such as DNA without his consent just because the other party asked for it. कि अगर कोई भी question arise होता है issue के regard में तो, और अगर दूसरी party ये claim ये बोलती है कि DNA test कराया जाए दूसरी party का, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ दूसरी party के कहने पर DNA test या ऐसा भी कोई भी scientific test नहीं कराया जाएगा। This would because infringe the right to privacy of that other party, क्योंकि कहीं ना कहीं दूसरी पार्टी का right to privacy infringe करेगा, क्योंकि इस तरह के test right to privacy का part होते हैं। Only in certain deserving cases can such a direction be given, और कुछ certain you know exceptional cases में ही जब highly needed है तभी इस तरह के directions को दिया जाएगा regarding these kind of test। ये held हुआ था जिसका दत्ता versus state के case में। तो ये हो गया हमारा section 112B। section 113, प्रूफ ऑफ सेशन ऑफ टेरिटरी। देखो सेशन क्या होता है, इट्स अ बेसिकली अ फॉर्मल असाइनमेंट ऑफ प्रॉपर्टी टू अनदर एंटिटी। एक फॉर्मल असाइनमेंट होता है किसी प्रॉपर्टी को दूसरी एंटिटी को देने का ये जो पूरा प्रोसीजर होता है उसको सेशन बोलते हैं। सो दिस सेक्शन स्टेट्स दैट अ गवर्नमेंट नोटिफिकेशन एज टू सेशन दैट इज फॉर्मल असाइनमेंट ऑफ प्रॉपर्टी टू अनदर एंटिटी
ऑफ टेरिटरी टू एनी अदर स्टेट इज अ कंक्लूसिव प्रूफ ऑफ दैट एक्ट. देखो अगर कोई भी एक स्टेट दूसरे स्टेट को अपनी कोई टेरिटरी यू नो दे रहा है, ट्रांसफर कर रहा है, ठीक है, सेशन कर रहा है उसका, और अगर उसके रिगार्ड में कोई गवर्नमेंट नोटिफिकेशन किसी ऑफिशियल गैजेट में अगर रिलीज हो गई है, तो वो नोटिफिकेशन, वो गवर्नमेंट नोटिफिकेशन कंक्लूसिव प्रूफ होगी उस सेशन के एक्ट के लिए, ठीक है. सच सेशन शुड हैव टेकन प्लेस बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935. लेकिन इस सेक्शन के रिगार्ड जो सेशन किया गया है दोनों स्टेट्स के बीच में, ठीक है, वो ज़रूरी है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से पहले कमेंस की गई हो, ठीक है. यू गेट सेक्शन 113. नाउ सेक्शन 113 ए, प्रिजम्पशन एज टू द अबेटमेंट ऑफ सुसाइड बाय अ मैरिड वुमन. दिस सेक्शन इज अ प्रिजम्पशन एज टू अबेटमेंट ऑफ सुसाइड बाय अ मैरिड वुमन, ठीक है. किसी मैरिड वुमन, अगर कोई मैरिड वुमन सुसाइड करती है तो ये माना जाएगा कि उसको उकसाया गया था सुसाइड करने के लिए. सो अट्रैक्ट द प्रिजम्पशन द फॉलोइंग कंडीशंस हैव टू बी मेट, कि अगर ये प्रिजम्पशन, अगर ये प्रिज्यूम करने के लिए जरूरी है कि तीन कंडीशंस फुलफिल होती हो, क्या क्या. पहला, द क्वेश्चन बिफोर द कोर्ट शुड बी वेदर कमीशन ऑफ सुसाइड बाय अ मैरिड वुमन वॉज अ रिजल्ट ऑफ अबेटमेंट बाय हर हस्बैंड और रिलेटिव. पहला ये क्वेश्चन अराइज हो कोर्ट के सामने कि जो सुसाइड किया है उस मैरिड वुमन ने, विवाहित स्त्री ने, वो जो सुसाइड किया है दैट वॉज अ रिजल्ट ऑफ अबेटमेंट बाय हर हस्बैंड, कि उसको प्रेरित किया गया था उसके हस्बैंड और रिलेटिव्स द्वारा, उसको उकसाया गया था कि वो ऐसा सुसाइड कमिट करे. दूसरा, सुसाइड मस्ट हैव बीन कमिटेड विद इन 7 years फ्रॉम द डेट ऑफ मैरिज, शादी से 7 साल के भीतर उसके टाइम विद इन ही सुसाइड हुआ हो. एंड तीसरी चीज, एविडेंस शो दैट हर हस्बैंड और हिज रिलेटिव सब्जेक्टेड हर टू क्रूल्टी. और ये भी जरूरी होना है, एविडेंसेज ऐसे दिखाने जरूरी हैं कि उसके हस्बैंड और उसके रिलेटिव ने क्रूल्टी की थी उस वुमेन के साथ. तो अगर ये तीनों चीज़ें प्रूव होती हैं, ये तीनों चीज़ें यू नो सामने आती है कोर्ट के, तो कोर्ट ऐसा प्रिज्यूम कर सकती है दैट इट वॉज अबेटमेंट ऑफ सुसाइड बाय अ मैरिड वुमन. हियर क्रूल्टी शैल हैव द सेम मीनिंग एज अंडर सेक्शन 498A ऑफ आईपीसी. आईपीसी का जो 498 में क्रूल्टी दी है वही इस पर यहाँ मीनिंग रहेगा एप्लीकेबल. इफ द अबव थ्री कंडीशंस आर मेट, कोर्ट प्रिज्यूम्स दैट दी हस्बैंड और हिज रिलेटिव अबेटेड हर सुसाइड. तो यहाँ पे कोर्ट ये प्रिज्यूम कर लेगी कि उसके हस्बैंड ने और उसके रिलेटिव ने, क्योंकि उसके इन लॉज थे, उन्होंने उसको सुसाइड करने के लिए उकसाया था, उसको अबेट किया था. एंड देन द बर्डन टू प्रूव दैट सुसाइड वॉज हर ओन पर्सनल चॉइस लाइज ऑन द हस्बैंड और हिज रिलेटिव. तो उसके बाद बर्डन ऑफ प्रूफ जो है ये प्रूव करने का कि जो उस लेडी ने जो सुसाइड कमिट किया है वो उसने अपनी स्वेच्छा से किया, उसने अपनी पर्सनल चॉइस से किया है, ठीक है. ये प्रूव करने का जो बर्डन है ये हस्बैंड और उसके रिलेटिव के ऊपर लाया करता है. तो ये हो गया सेक्शन 113 का ए. नाउ सेक्शन 113 बी, प्रिजम्पशन एज टू द डाउरी डेथ. डाउरी डेथ वी ऑल नो दहेज मृत्यु. सो सेक्शन 304B ऑफ आईपीसी डिफाइंस डाउरी डेथ. जो आईपीसी का सेक्शन 304B है वो डाउरी डेथ डिफाइन करता है. एंड दिस सेक्शन डील्स विद द प्रिजम्पशन एज टू द डाउरी डेथ. इफ द इंग्रेडिएंट्स ऑफ सेक्शन 304B ऑफ आईपीसी आर मेट, द ओनर्स गेट्स ट्रांसफर टू द अक्यूज्ड टू रिब्यूट द प्रिजम्पशन. तो अगर जितने भी इंग्रेडिएंट्स है 304B के, डाउरी डेथ के जितने भी इंग्रेडिएंट्स अगर वो उस केस के अंदर सामने आ रहे हैं कोर्ट के, ठीक है, तो कोर्ट ये प्रिज्यूम करेगी कि डाउरी डेथ ही हुई है, दहेज के कारण ही उसकी मृत्यु हुई है, ठीक है. उसके जो भी जितने भी इन लॉज थे उसके हस्बैंड के द्वारा ही दहेज के कारण उसकी मृत्यु की गई है, ठीक है. तो जो ओनर्स है ये प्रूफ करने का कि नहीं, इसके कारण नहीं हुई है, या फिर जो वो जो इंग्रेडिएंट्स है वो फुलफिल नहीं होते, इस प्रिजम्पशन को रिब्यूट करने का बर्डन ऑफ प्रूफ है वो लाया करता है अक्यूज के ऊपर. इसका केस है हमारे पास कुनिया अब्दुल्ला वर्सेस स्टेट ऑफ केरला 2004. सो द टर्म सून बिफोर, आपका अगर आप सेक्शन पढ़ोगे तो यहां पे आपका सून बिफोर वर्ड्स का यूज किया गया है. जैसे अगर आप डायरेक्ट लैंग्वेज पढ़ो उसमें लिखा है, व्हेन द क्वेश्चन इज वेदर अ पर्सन हैज कमिटेड द डाउरी डेथ ऑफ अ वुमन एंड इट इज शोन दैट सून बिफोर हर डेथ सच वुमन हैज सब्जेक्टेड बाय सच पर्सन टू क्रूल्टी और हरासमेंट, की उसकी डेथ से जस्ट पहले उसके साथ क्रूल्टी की गई थी, उसको हरास किया गया था डाउरी के रिगार्ड में, उससे डिमांड की गई थी डाउरी की और उसी रिगार्ड में उसके साथ क्रूल्टी की गई, उसके हरास किया गया. तो ये जो यहाँ इसको इस केस में बोल रहे हैं, द टर्म सून बिफोर दैट इज यूज इन द सेक्शन 113B ऑफ एविडेंस लॉ मीन्स दैट देयर शुड बी अ अप्रॉक्सिमेट लिंक बिटवीन द एक्ट ऑफ क्रूल्टी और हरासमेंट एंड दी डेथ, कि देर शुड बी अ वेरी रिलेटेड लिंक बिटवीन द एक्ट ऑफ क्रूल्टी और हरासमेंट एंड दी डेथ, ठीक है. नाउ सेक्शन 114, बस दो सेक्शन रह गए, सेक्शन 114 और सेक्शन 114A. लेट्स डिस्कस सेक्शन 114. कोर्ट ने प्रिज्यूम द एग्जिस्टेंस ऑफ सर्टेन फैक्ट्स. दिस सेक्शन स्टेट्स दैट द कोर्ट में प्रिज्यूम द एग्जिस्टेंस ऑफ सर्टेन फैक्ट्स रिगार्ड टू द कॉमन कोर्स ऑफ नेचुरल इवेंट्स, ह्यूमन कंडक्ट, पब्लिक एंड प्राइवेट बिजनेस एज दे स्टैंड रिलेटेड टू दोज फैक्ट्स ऑफ द केस. इसमें बोल रहे हैं कि सर्टेन फैक्ट्स जो होते हैं
रिगार्ड टू दी, जैसे कि नेचुरल इवेंट्स के रिगार्ड में, ह्यूमन कंडक्ट के रिगार्ड में, पब्लिक प्राइवेट बिजनेस के रिगार्ड में, इससे रिलेटेड जो भी फैक्ट्स होते हैं उनकी एग्जिस्टेंस को कोर्ट खुद ही प्रिज्यूम कर लेती है, उनकी एग्जिस्टेंस को, उन सर्टेन फैक्ट्स की एग्जिस्टेंस को कोर्ट प्रिज्यूम कर सकती है, ठीक है, मे प्रिज्यूम है, करेगी नहीं, कर सकती है. दी बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑलवेज अपॉन द पार्टी अगेंस्ट होम द प्रिजम्पशन वर्क्स. देखो ये बात एक जनरल रूल है, जैसे कि अभी ऊपर वाले केस में कोर्ट ने यह प्रिज्यूम किया कि डाउरी डेथ ही हुई है, तो यहाँ पे जिन लोगों ने डाउरी डेथ की है ये प्रिज्यूम किया जा रहा है कि जिन लोगों ने डाउरी डेथ किया उन्हीं को प्रूफ करना है कि डाउरी डेथ नहीं हुई है. सो द बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑलवेज अपॉन द पार्टी अगेंस्ट होम द प्रिजम्पशन वर्क्स. ठीक है, अभी सेक्शन 114 इज रिलेटेड कुछ इलस्ट्रेशन है, लेट्स लुक अपॉन देम. एवरी निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इज प्रिज्यूम टू बी मेड और ड्रॉन फॉर द कंसिडरेशन पर्पज. यही बोल रहे हैं, जितने भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट तैयार किए जाते हैं, ड्रॉ किए जाते हैं, चेक हो गया या बिल्स ऑफ एक्सचेंज हो गया, तो हमेशा यही प्रिज्यूम किया जाता है कि वो किसी ना किसी कंसिडरेशन पर्पस के लिए ही वो ड्रॉ किए गए हैं. नेक्स्ट, जुडिशियल डिसीजंस एंड ऑफिशियल एक्ट्स शैल बी प्रिज्यूम्ड टू बी वैलिड एंड करेक्ट अंटिल द कॉन्ट्ररी इज़ नोन. जितने भी जुडिशियल डिसीजंस होते हैं, जितने भी ऑफिशियल एक्ट्स होते हैं, पास होते हैं, वो हमेशा वैलिड प्रिज्यूम किए जाते हैं, हमेशा करेक्ट प्रिज्यूम किए जाते हैं जब तक उनके खिलाफ कोई कॉन्ट्ररी प्रूव नहीं किया जाता है. नेक्स्ट, इफ अ मैन रिफ्यूजेस टू आंसर अ क्वेश्चन विच ही कैनॉट कंपेल टू गिव, The court presumes that the answer if given would be unfavorable to him. यहाँ बोल रहे हैं कि अगर किसी पर्सन ने किसी क्वेश्चन का आंसर देने से मना कर दिया, ठीक है, और कोर्ट भी उसको कंपेल नहीं कर सकती है उस चीज़ का आंसर वो दे, तो यहाँ पर कोर्ट ये प्रिज्यूम करती है कि अगर उस पर्सन ने वो आंसर दिया, उस क्वेश्चन का आंसर दिया जिसको वो रिफ्यूज़ कर दी, तो वो उसके लिए अनफेवरेबल हो सकता है या उसके ही अगेंस्ट, यू नो, मैं ये कह सकती हूँ सेल्फ इंक्रिमिनेशन के जो भी क्वेश्चन होते हैं उसी का ये एग्जाम्पल है, राइट. नेक्स्ट इज, कोर्ट में प्रिज्यूम दैट A man who is in possession of stolen goods soon after the theft is either the thief or has received the goods knowing them to be stolen, unless he can account for his possession. देखो अगर किसी व्यक्ति ने कोई किसी व्यक्ति के पास कोई चोरी का सामान मिला है, ठीक है, तो कोर्ट ये प्रिज्यूम करेगी कि या तो उस व्यक्ति ने चोरी की है, ठीक है, या फिर उसने किसी से चोरी किया हुआ सामान, यू नो, अपने पोजेशन में लिया है, चोरी किया हुआ सामान उसने लिया और उसे पता है कि जो उसने सामान लिया वो चोरी का सामान है, तो कोर्ट ये प्रिज्यूम करेगी अगर किसी चीज़ के, किसी भी तरह के स्टोलन गुड्स के पोजेशन किसी व्यक्ति के पास से मिली है तो, ठीक है, जब तक वो अपने रिगार्ड में, अपने फेवर में कि उसी का सामान है ये चीज़ वो प्रूव नहीं करते थे तब तक. तो ये कुछ इलस्ट्रेशन हो गए सेक्शन 414 के रिगार्ड में. वी आर हैविंग 3 केस लॉज, दे आर वेरी गुड केस लॉज. पहला है कर्नल सिंह वर्सेज स्टेट ऑफ महाराष्ट्र 1976 का है. सो इन दिस सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट Conviction can also be held on this presumption unless the possession is satisfactorily accounted for. देखो अगर मैं इस theft वाले ही illustration की बात लेकर अगर मैं इस केस को कनेक्ट करूँ, तो यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि सिर्फ इस कोर्ट के इस presumption के बेसिस पर भी उस व्यक्ति का conviction हो सकता है, ठीक है, जब तक वो उस चीज़ को प्रूव नहीं कर देता कि वो उसी का सामान है, वो चोरी किया हुआ सामान नहीं है या उसने चोरी नहीं की, जब तक वही चीज़ प्रूफ नहीं कर देता तब तक कोर्ट अपने प्रिजम्पशन के बेसिस पर भी उस पर्सन को कन्विक कर सकती है. द प्रिजम्पशन इन सेक्शन 14 इज रिब्यूटेबल इन नेचर. देखो याद रखने की चीज़ है कि सेक्शन 14 के अंदर जो प्रिजम्पशन है ये रिब्यूटेबल इन नेचर होता है कि जो अपोजिट पार्टी है वो उसको रिब्यूट कर सकती है, जिसके अगेंस्ट प्रिजम्पशन किया है वो उसको रिब्यूट कर सकती है एविडेंसेस प्रोड्यूस करके, ठीक है. नेक्स्ट इज देवेंद्र पाल सिंह वर्सेज स्टेट एनसीटी ऑफ दिल्ली एआर 2002. सो हियर कोर्ट हेल्ड दैट Death in custody does not by itself create a presumption of murder by police of that person. कि अगर कोई person police custody में था, ठीक है, और अगर उसकी मृत्यु हो जाती है, death in custody हो जाती है, तो this by itself does not create a presumption of murder by police. तो ये अपने आप में ही presumable नहीं है कि उसका murder किया गया है by police. हो सकता है उसकी किसी bodily, you know, कोई उस कोई बीमारी से वो सफ़र कर रहा हो, अंदर ही अंदर कोई problem हो गई हो, उसकी death हो गई हो, attack हो गया हो, कुछ भी हो सकता है, ये presumable नहीं है कि it was a murder by police. This was held in this case, right? Next case is Ronnie versus State of Maharashtra, AR 1998. So if soon after the offense of robbery, property robbed is recovered from the possession of the accused, it shall be presumed that he has been involved in the case, in the offense. तो अगर robbery के offense के just बाद किसी person के पास से robbery किया हुआ, robbed किया हुआ सारा का सारा सामान निकलता है, तो ये generally presume किया जाएगा by the court कि उसी person ने robbery की है, उसी person ने वो offense किया है. This was held in Ronnie versus State of Maharashtra. ये हो गया हमारा section 114. I hope this is clear to you. Now the last section, finally, section 114A. Presumption as to the absence of consent in certain prosecution for rape. तो ये rapes related cases की बात कर रहा है. This section was substituted by Criminal Law Amendment Act 2013, ठीक है, इस Criminal Law Amendment Act 2013 के द्वारा ही ये substitute किया गया है हमारे Indian Evidence Act में. So in a prosecution for rape subject to section 376 of IPC, where sexual intercourse is proved against the accused,
If the women asserts that it was a non-consensual sex, then the court will honor the claims of the victims and the same shall be presumed by the court. देखो अगर किसी कोई रेप का केस है सेक्शन 376 के रिगार्ड में और अगर अक्यूज के खिलाफ ये लगाए कि उसने सेक्शुअल इंटरकोर्स करने की कोशिश की थी, ठीक है, उसने रेप किया है, और अगर जो वुमेन है जो विक्टिम है वो ये बोलती है कि इट वॉज अ नॉन कंसेंसुअल सेक्स, मतलब उस बिना कंसेंट नहीं था इसमें, इट वॉज अ नॉन कंसेंसुअल, देन द कोर्ट विल ऑनर द क्लेम्स ऑफ विक्टिम्स. तो ऐसी सिचुएशन में अगर विक्टिम ऐसा असर्ट कर रही है तो कोर्ट जो है उसके इस क्लेम को ऑनर करेगा, सम्मान करेगा और सेम शैल बी प्रिज्यूम बाय द कोर्ट, और वही चीज प्रिज्यूम कर लेगा कोर्ट. ठीक है, तो एक केस है हमारे पास नवाब खान वर्सेस सेठ 1990 का. सो इन दिस द कोर्ट हेल्ड दैट द पर्सन विद विच द सेक्सुअल इंटरकोर्स इज कमिटेड टेल्स द कोर्ट दैट इट वॉज अ नॉन कंसेंसुअल सेक्स, देन द कोर्ट विल अज्यूम दैट देर वॉज नो कंसेंट. वही चीज, सेम चीज बोली है इसमें. इफ द अक्यूज क्लेम्स दैट देर वॉज अ कंसेंट, देन द बर्डन ऑफ प्रूफ लाइज विद द अक्यूज. और अगर ओपोनेंट की तरफ से जो अक्यूज है वो ये बोलता है कि नहीं यहाँ पे कंसेंट थी, इट वॉज अ कंसेंसुअल सेक्स एंड इट वॉज नॉट अ रेप, देन जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ये प्रूफ करने का दैट इट वॉज अ कंसेंसुअल, तो वो जो बर्डन ऑफ प्रूफ है इट लाइज ऑन दी अक्यूज और उसे ही प्रूफ करना होगा. तो ये हो गया हमारा सेक्शन 114A. विद दिस वी आर डन विद ऑल द सेक्शंस ऑफ बर्डन ऑफ प्रूफ. नाउ लेट्स लुक अप द कंक्लूजन. द रूल गवर्निंग द बर्डन ऑफ प्रूफ इज दैट हुएवर लेज अ क्लेम मस्ट प्रेजेंट एविडेंस ऑफ प्रूफ. ये जो रूल है बर्डन ऑफ प्रूफ का वो ये कहते हैं कि जो भी व्यक्ति कोई क्लेम कर रहा है उसे ही उसे प्रूफ करने के एविडेंस प्रेजेंट करने होंगे. इट इंप्लाइज दैट हुएवर ब्रिंग्स अ केस अनदर अगेंस्ट अनदर टू द कोर्ट मस्ट प्रूव द फैक्ट दैट ही क्लेम्स. वही चीज़ है कि जो भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के खिलाफ कोई क्लेम कर रहा है, कोई फैक्ट असर्ट कर रहा है, तो उसे ही उसका उसके उस पर्सन के ऊपर ही उसका बर्डन ऑफ प्रूफ लाया करता है. एक केस लास्ट में है तुकाराम वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र 1979 का, मथुरा रेप केस है ये. सो इन दिस केस कोर्ट हेल्ड दैट प्रिजम्पशंस हेल्प इन गिविंग डायरेक्शन टू द केस एंड ऑल्सो इंश्योर द क्विक जस्टिस. ये जो प्रिजम्पशंस कोर्ट करती है ये केस को एक यू नो डायरेक्शंस प्रोवाइड करते हैं प्लस क्विक जस्टिस इंश्योर करते हैं. While the burden and onus of proof help in avoiding the fake allegations, और इसके अलावा जितना भी burden of proof होता है और जो onus of proof होता है ये जितनी fake allegations होती हैं उन्हें avoid करने में help करता है. This was being held in the same case. So with this we are done with the whole burden of proof. It has been a long tutorial but it's okay, we are completely done with it. So this was all with the complete illustration, detailed explanation and the case law. So thank you so much. Have a nice day.